मैं बनाऊंगी मज़े मज़े के खाने, वेरी टेस्टी एंड वेरी हेल्दी। देखते रहिए सिर्फ और सिर्फ कुकिंग विद सबा सिद्दीकी यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। मैं हूँ शेफ़ सबा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं कुकिंग विद सबा सिद्दीकी यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने किचन में बनाऊंगी चिकन पॉपकॉर्न्स। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन पॉपकॉर्न्स के लिए जो मैं चीज़ें चाहिए वो ये है। चिकन यहाँ पे मैंने बोनलेस ली है और हड्डी वाली भी है। तो ये जो है 1 पाव है चिकन और 1 टेबल स्पून नमक है, 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। इससे जो है टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आपके पास नहीं है आप पिसी हुई डाल सकते हैं। 1 टेबल स्पून पिसी हुई काली मिर्च है, 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और 1 टीस्पून सिरका। तो इसको जो हम मैरिनेट कर लेते हैं चिकन को पहले। यहाँ पे मैं नमक ऐड कर दूँगी, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दूँगी और लहसुन अदरक का पेस्ट। मिर्ची और नमक आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और ये जो है पिसी हुई काली मिर्च और ये अजीनोमोटो है 1 टीस्पून, ये भी ऐड करेंगे इसके अंदर। आपके पास नहीं है तो आप नहीं करें ऐड। तो और ये सिरका इसे अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे हाथों की मदद से, जिस तरह मैं कर रही हूँ। और इसको हम जो है फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए रेस्ट पर, जब तक ये बहुत अच्छी मैरिनेट हो जाएगी। आप चाहते तो 1-2 घंटे भी रख सकते हैं। तो देखें चिकन हमारी मैरिनेट हो चुकी है। अब हमें जो कोटिंग ये जो चीज़ें चाहिए वो ये है। मैदा ये 1/2 कप है और ये कॉर्नफ्लोर 1/2 कप, मिल्क 1 कप और ये चिली सॉस है 1 टीस्पून, 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च है, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर और 1 टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च। तो हम पहले एक बाउल ले लेंगे, इसमें जो है हम मैदा डाल देंगे। अब इसमें जो है कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे। ये सब 1-1 कप है ये दोनों। मैदा जो सिंपल होता है और ये नमक, बेकिंग पाउडर, पिसी हुई लाल मिर्च और पिसी हुई काली मिर्च और ये चिली सॉस। नहीं है आपके पास तो मसला नहीं है, आप नहीं डालें। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे हाथों की मदद से। फॉक ले लें आप, बीट कर लें अच्छे से। और इसमें मैं मिल्क डाल दूँगी, मिल्क 1 कप है। तो आहिस्ता आहिस्ता डालेंगे, इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अच्छे से इसे मिक्स कर लें और हमें थोड़ा सा इस तरह का बैटर चाहिए। अब मैं जो है चिकन ले लूँगी, एक एक करके चिकन इसमें डिप कर दूँगी और इसे फ्रीज में रख दूँगी आधे घंटे के लिए। आप जो है ज़्यादा भी रख सकते हैं 1 घंटे के लिए। तो इसे अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मिक्स हो गया। अब मैं इसे फ्रीज में रख दूँगी ताकि ये जो है अच्छे से जो है मैरिनेट हो जाए। तो ये मैरिनेट हो गए। अब जो है हमें ये करना है, एक मैदा लेना है। मैदा सिंपल ले लेना है कोई सा भी। और ये अगर बच जाए तो आप छान भी सकते हैं मैदे को। ये वही चिकन है जो मैरिनेट किया और ठंडा पानी, फ्रिज का ठंडा पानी है। तो इसमें से एक एक चिकन हम निकालते जाएंगे, चिकन के जो पीस हैं, और जो है इस मैदा है इसमें लगाते जाएंगे और फिर जो है ठंडे पानी में डिप करेंगे इसे। देखिए इस तरह। तो अब देखिए मैंने सारी जो है डिप कर ली है। तो अब हमें करना ये है, फिर से इस मैदा कोटिंग करना है हमें और जो है एक छन्नी में जो है इसे डाल देना है और इसे छान लेना है ताकि जो एक्स्ट्रा मैदा होगा वो छन जाएगा। और ये सिंपल मैदा है, कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया। और मैदा आप जो है बाद में इसे जो है छान के रख सकते हैं, बिल्कुल साफ़ है ये। सिर्फ इसे कोटिंग की है हमने, कुछ भी नहीं किया। तो आप छान के रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो ये देखें
इस तरह से हमें जो है छान लेना है, ये मिक्स भी हो जाएगा एक तरह से, और ये जो है इसका जो मैदा एक्स्ट्रा है वो निकल जाएगा। अब हमें जो है एक प्लेट पे रख देनी है और हमें कढ़ाई जो है गरम कर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है। हमें इस तरह का थोड़ा सा आँच चाहिए, हमें ज़्यादा आँच भी नहीं करनी है और ना ज़्यादा लो, क्योंकि ये जल जाएंगे। ज़्यादा आँच, मीडियम आँच चाहिए हमें। अगर ज़्यादा तेज़ आँच करेंगे तो ये बाहर से पकेंगे, ऊपर अंदर से ये कच्ची रहेगी चिकन और बाहर से ये जल जाएंगे। तो इस वजह से ख्याल रखिएगा, मीडियम फ्लेम रखनी है हमें। और ये थोड़े से मैं डाल रही हूँ, थोड़े से ये फ्राई हो जाए फिर डालूँगी। तो ये देखिए फ्राई हो गए, मैंने इसे अच्छी तरह से इसे फ्राई कर लिया। अब मैं टिश्यू पेपर रख दूँगी एक प्लेट में और इसे जो है अच्छे से इसका ऑयल निकाल लेना। अगर इसमें ऑयल हुआ तो बिल्कुल भी खाने में मज़ा नहीं आएगा, तो आपने ऑयल निकाल लेना है इसका। और अब मैं आपको जो है सर्व करके दिखाऊंगी। तो इसी तरह आपको बनाना है, बहुत टेस्टी है ये, बहुत यमी। तो देखिए बहुत टेस्टी चिकन पॉपकॉर्न्स हमारा रेडी है। आप देखें कितने मज़ेदार, कितना अच्छा कलर आया है। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।